ओम नमो भगवते वासुदेवाय। दशम स्कंध चतुर्थ अध्याय। चतुर्थे कृष्ण बंदी घरे जनमी गले नंदपुरे। कहती सुक मुनि हसी हरिचरित परशंसी। परीक्षा मुख को चाहिले आनंदे लोचन बुझिले। समाधि बसी जोग ध्याई कृष्ण प्रसन्न लेश पाई। पुणी क्षण के चक्षु फेई हसी कहती राजा चाहि। श्री शुकवाच शुण हो गोविंदर जन्म जेणे खंडिब भव भ्रम। सूर्यंक तहु षड ऋतु प्रकाश जन सुख हेतु। ऋतुंक मध्य श्रेष्ठ बल संपूर्ण बरसार काल। भाद्रव मास कृष्ण पक्षे सकल ग्रहे छन्ति उच्चे। अष्टमी निशा अर्ध भागे रोहिणी नक्षत्र संजोगे। वृष राशिरे निशा कर नक्षत्र ग्रहे बलियार। गभीर घोर मेघ घोष वर्ग उत्तम नवंश। एहि समय सुर राय आकाशे उत्सव कराए। दुंदुभि वाद्य नाद झरा रंगे नाचंती अपसरा। देवे करंती पुष्प वृष्टि खंडिबे गोविंद रिष्टि। इंद्र पवन कुहकारी बोलई जाओ मधुपुरी। तोहर गंध गुण घेनी आनंदे बहिबु मेदिनी। कंसर बंदी घरे जाई बहिबु मलय पुराई। इंद्रर आज्ञा पाई बेगे समीर चली गलागे। पवन गला मधुपुरे बहे सुगंधर सभरे। निर्मल दिशिला गगन महिमंगल विद्यमान। ग्राम पाटणापुर देश मंगल गीत नाद घोष। नदीए उछुलिले जले पक्षींक नाद वृक्ष डाले। स्तबक पुष्प बने फुटी गंध प्रसरई प्रकटी। विप्रे मंगल वेदना दे अनले खेपंती समिधे। आनंद हेउ अछि मही कृष्ण जन्मिबे देह बही। बथाए देवकी उदर स्वामी की बोलंती उत्तर। भोनाथ चिंत नारायण केशहु गर्भर कषण। शुणी वसुदेव उठिला देवकी कंकाल धइला। आबोरी गोविंद सुमरी भये चिंतई नरहरि। आकाशे उदे निशा कर गोविंद उदरु बाहर। नीलजी मुत देह कांति बलय मणि झटकंती। पीतवसन कटी सोहे रूप कोटिए काम मोहे। कटी में खड़ा सुना सुता उतरी सुवर्ण पईता।
किरीट कुंडल कंकण पादेनु पुर ऋण झुण दिशई शंख चक्र तेज मर्कत स्तंभ चारि भुज गदा कमल शंख चक्र अधर ओष्ठ रंग रेख श्रीवत्स चिन्ह हृदय सोहे रत्न पादुका बेनी पाए अपूर्व रूप जोगेश्वर देव मानवे अगोचर देवकी प्रसवीण सुत श्रमे होइला मोहगत पछे जे वसुदेव थिला कृष्ण रूप को अनाइला स्थिरे चाहिला वसुदेव देखिला अनादि माधव क्षणे रहिला स्थिर होई कृष्ण को देखि विचारई पुणी हारिला से हो ज्ञान चकिते विचारई मन मनरे गंगा स्नान कला अयुते धेनु उत्सर्गिला ए पुत्र कंस न माइले देवई अलंकार तुले ए पुत्र न मले मोहर से विप्रंक पयर चाहिला गोविंद वदन पुणी पाइला दिव्य ज्ञान भये कंपिता शरीर एत नादि चक्रधर मुछार मनुष्य जीवन केमंते होइले प्रसन्न कि बुद्धि करिबई मोहि कंस को डरे मोर देही बोलई वसुदेव शोके एकिंपा जात मंच लोके तेजे विराजे बंदी घर तिले है नदी से अंधार कर अंजलि देई सिर निर्भये बोलई उत्तर वसुदेव उवाच तोहर आदि अंत नाही प्रकृति तोते न जानई केवल सूक्ष्म रूप शून्य मुनिक चित्ते ज्ञान गम्य तोहरी माया रे जगत महत आदि पंचभूत तहिरे नहु तु प्रवेश प्रवेश प्राय तो प्रकाश बाहर भीतरे अनंत सृष्टि करु तु आत्मजात बुद्धि लक्षण गुण घेनी तोते चिंतन्ति दिव्य ज्ञानी काहू देखिबे देहवंत तू देव नादि अच्युत जगत तोर तहु जात पाळीण पूर्ण करुअंत जगत उपुजिबा काळे अरुण वर्ण हेउ बेळे पाळिबा काळे शुक्ल वर्ण संसारे बोलाउ तु धर्म संहार काळे कृष्ण रूप तोर विहार मोह कल्प तू एबे मोर घरे नाथ अंशे होइलु देहवंत जानिली जेते कसुर नासी करिबु महि स्थिर तोहर जन्म मोर घरे शुणिण कंस कोप भरे छपुत्र माइला मोहर
तू कि न जाणु चक्रधर प्रहरी माने जगिछन्ति शुणिबे बोली मने भीति कंस को कहिबे तुरीते से आसी मारी बटी तोते तोते हो तू ही रक्षा कर मुछार मनुष्य मातर एमंते गड़ घाली सोई कंपई कृष्ण मुख चाही शीतल बहई पवन देवकी पाइला चेतन चक्षु फेण चाहे धीरे जेने उदय दिन करे चाहिला पुत्रर बदन चकिते होई छन छन अपूर्व काहू अइला जगते नाही ना देखिला एत पुरुषंक उत्तम किय बा प्रभु भगवान पूर्ण आनंद ज्ञानमय देखि पाइला देवी भय विकले बेनी कर जोड़ी हा कृष्ण बोली पाए पड़ी चंचल मन करी स्थिर देवकी बोलई उत्तर देवकी उवाच भोनाथ निस्तरिली मुहि तोहर आदि अंत नाही मन बचने न पाई प्रसन्न हुआ मोते तुही ज्योति स्वरूप निरंजन निर्मल पुण्य दिव्य ज्ञान देवे गोचर नहे जेहु अध्यात्म दीप महाबाहु ब्रह्मार अंते महिना से ब्रह्मांड लुचंती आकाशे मनर मूले पंचभूते तोहर देहे लीन हन्ते रवि शशांक नाही केही तू मात्र रहु शेष होई निमिष आदि जेउ काल तोहर चेष्टा अंतराल एमर्ते मृत्यु सर्प रूपे दंशिब बोली महाकोपे देखई प्राणी की निरत करई क्षणे क्षणे ग्रस्त शरण तोर पादे जेहु मृत्यु पाइब ताकु काहू बाहुड़ी होए से निराश से प्राणी रहे तोर पास तू एबे रख हरि तोते कंस को न जाई परते मोर उदरु तोर जात लोके करिबे काहू सत तो रूप न जानती केही कंस को डरे मोर देही शुणी बोलंती नारायण भोमात शुण मो बचन ब्रह्मा जे सृष्टि भी आइला तुम्भ दुहिंकी जात कला पृष्णी सुतपा नाम बही जन्म होइल तुम्भे दुई तार आदेश घेनि सिरे मिलिल गहन बनरे अनेक दुखे तप करी जल पवन पत्र चरी बरसा ग्रीष्म शीत हिमे श्वास निरोधी महाश्रमे सते बरस देव मते तप साधिल दृढ़ चित्ते
ନିରତେ କଲ ମୋତେ ଧ୍ୟାନ ମୁଁ ପୁଣି ହୋଇଲି ପ୍ରସନ୍ନ। ଆନନ୍ଦେ ଯାଚିଲି ମୁଁ ବର ଜାଣିଲି ତୁମ୍ଭର ବିଚାର। ମୋର ଭକତି ହୃଦେ ଲଇ ଭାଳି ବୋଇଲ ତୁମ୍ଭେ ଦୁଇ। ବୋଲଇ ଶୁଣ ଚକ୍ରଧର ଆମ୍ଭର ହୋଇବ କୁମର। ପ୍ରଥମେ ହୋଇଲି ମୁଁ ଜାତ ନାମ ମୋ ପୃଷ୍ଣି ଗର୍ଭଖ୍ୟାତ। ଦ୍ୱିତୀୟେ କଶ୍ୟପ ଅଦିତି ରୂପରେ ତୁମ୍ଭ ଉତ୍ତପତି। ମୁଁ ପୁଣି ତୁମ୍ଭ ଗର୍ଭେ ଜାତ ଉପେନ୍ଦ୍ର ବାମନ ବିଖ୍ୟାତ। ମୋହର ନାମ ଭାବଗ୍ରାହୀ ଜନ୍ମିଲି ପୁଣି ଦେହ ବହି। ପୁତ୍ର ଲାଳସେ ପାଳି ମୋତେ ପଶିବ ମୋର ଦେହେ ଅନ୍ତେ। ଦେବଙ୍କ ବଚନେ ମୁଁ ଜାତ କରିବି ଅସୁର ନିପାତ। ଆଉ କହିତେ ନାହିଁ ବେଳ ମୋତେ ଘେନିଣ ବେଗେ ଚଳ। ନନ୍ଦର ଘରେ ମୋତେ ଥୋଇ କନ୍ୟାକୁ ଆଣ ପାଲଟାଇ। ଶ୍ରୀଶୁକ ଉବାଚ ଏମନ୍ତ କହି ନର ହରି ନର ବାଳକ ରୂପ ଧରି। ଗୋବିନ୍ଦ ଆଜ୍ଞା ଘେନି ଶିରେ କୋଳେ ଧଇଲା ଚକ୍ରଧରେ। ଘେନିଣ ଦେବ ଚକ୍ରଧର ଭୟେଣ ହୋଏ ଥର ଥର। ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣ ଆଜ୍ଞା ପରମାଣେ କବାଟ ଫିଟିଲା ତକ୍ଷଣେ। ଫିଟିଲା ପୟର ସାଙ୍କୋଳି ପଥ କଢ଼ାଇଲା ବିଜୁଳି। କୋଳରେ ଘେନି ନାରାୟଣ ବାହାର ହୋଏ ତତ୍କ୍ଷଣ। ନିଦ୍ରାରେ ମୋହିତ ସକଳ ବୃଷ୍ଟି କରନ୍ତି ମେଘମାଳ। ତିନ୍ତିବା ଦେଖି ଜଗନ୍ନାଥ ଫଣାରେ ଢାଙ୍କିଲେ ଅନନ୍ତ। ଯାଆନ୍ତେ କୃଷ୍ଣଙ୍କୁ ଘେନିଣ ପଥେ ଓ ଗାଳେ ଉଗ୍ରସେନ। ବୋଲଇ କାହିଁରେ ତୁ ଚୋର ନିଶାରେ ହୋଇଲୁ ବାହାର। ଶୁଣି କମ୍ପଇ ବସୁଦେବ ବିପତ୍ତି ଦେଲୁ ହାଦଇବ। କୃଷ୍ଣଙ୍କୁ ସୁମରି ବିକଳ ନୟନୁ ବହେ ଅଶ୍ରୁ ଜଳ। ତା ଶୁଣି ବସୁଦେବ କହି ପୁତ୍ରକୁ ନେଉଅଛି ମୁହିଁ। ବୋଲଇ ଉଗ୍ରସେନ ବୀର କାଲି ମାରିବ କଂସାସୁର। ଯେତେ ବାଳକ ତୋର ଜାତ ସବୁଙ୍କୁ କରଇ ସେ ହତ। ପିତାର ବିକଳ ଦେଖିଣ ବୋଲନ୍ତି ପ୍ରଭୁ ଭଗବାନ। ଶୁଣ ହୋ ବୀର ଉଗ୍ରସେନ ଆମ୍ଭେ ସେ ଦେବ ଭଗବାନ। ଜନମ ହୋଇ ବନ୍ଦୀ ଘରେ ଦେବକୀ ଦେବୀଙ୍କ ଉଦରେ। ଏବେ ଯାଉଛୁ ଗୋପପୁର ଏକଥା ପ୍ରଘଟନ କର। ଭାରାଜେ ନ ସହଇ ମହି ଉଶ୍ୱାସ କରିବହି ମୋହି। ଶୁଣି ବୋଲଇ ଉଗ୍ରସେନ ତୁ ଯେବେ ଦେବ ଭଗବାନ। ଦେଖାଅ ଶଙ୍ଖ ଚକ୍ର ଚିହ୍ନ ସମ୍ପ୍ରତେ ଯିବ ମୋର ମନ। ଭୃତ୍ୟର ତୋ ସେ ଭାବଗ୍ରାହୀ ଶଙ୍ଖ ଚକ୍ର ଚିହ୍ନ ଦେଖାଇ। ସ୍ତୁତି କରଇ ଉଗ୍ରସେନ
चरणे कलाक प्रणाम श्रीमुखे ताकू आज्ञा देले नृपति होई बोइले हरसे वसुदेव गला कृष्णଙ୍କୁ घेनिण चलिला नदीर तीरे जाई मिली देखिला जमुना उछुली जमर बहेणी जुकत गभीर के करिबंत बहई नदी खरतर फेन स्रोतरे भयंकर नदी रे पशिला बहन कातरे अति भय मन नासारे पसंतेण पाणी मुंडे बसाई चक्र पाणी बुढ़ीण जानते वसुदेव हृदय चिंतई वासुदेव हरिंकी देखी भय कला बाली कूदरे बाट देला चलिला नदी पार होई कृष्णଙ୍କୁ हृदय लगाई मिलिला जाई गोपपुरे तक्षणे नंदर मंदिरे निद्रा मोहित सर्वजन भये चाहई छन छन अंबिका होई अछि जात जसोदा निद्रारे मोहित जसोदा कोळे कृष्ण थोई कन्या आଣିला पालटाई मिलिला देवकी निकट तक्षणे पड़िला कबाट लागिला चरणे संकोली दुहिता छाड़िला बोबाली हरि चरित सुधावाणी शुणी निर्मल हुओ प्राणी श्री कृष्ण जन्म रस भर शुणी संसारु हुओ पार परीखे कहे सुक मुनि पुराण रस गीत बाणी हरिचरित भागवत कहई दास जगन्नाथ इति श्रीमद्भागवते महापुराणे पारमहंस्यां संहितायां दशमस्कन्धे कृष्ण जन्मनि चतुर्थोऽध्याय।